तो हेलो दोस्तों। तो मैं फर्जी सीरीज़ देख रहा था। तो दोस्तों, आजकल आपने इंस्टाग्राम रील्स और यूट्यूब के शॉर्ट्स में फर्जी सीरीज़ के कुछ स्टेटस को देखा होगा जिनमें इको इफ़ेक्ट का यूज़ होता है। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम अपनी रील या शॉर्ट्स के लिए इको इफ़ेक्ट कैसे बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इको इफ़ेक्ट बनाने के लिए आपको वीटा ऐप की ज़रूरत पड़ेगी। तो जो मेरे मोबाइल की स्क्रीन है वो आपको यहाँ पर साइड में दिख जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको वीटा ऐप डाउनलोड करना है। तो उसके लिए आप प्ले स्टोर में चले जाएं और प्ले स्टोर में जाने के बाद सर्च बार में आप वीटा ऐप को सर्च कर लें और इसे इंस्टॉल कर लें। मेरे फ़ोन में पहले से ही ये इंस्टॉल है तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। वीटा ऐप को ओपन कर लेने के बाद हमें इस ऐप को परमिशन दे देना है और न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना है। न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देने के बाद हमें हमारी सारी वीडियोस इसमें दिख जाएंगी। तो हम अपनी जिस वीडियो में इको इफेक्ट को देना है उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेंगे। तो वीडियो को सिलेक्ट करने के बाद हम आगे चले जाएंगे और ये लोडिंग लेगा। जो हमारी वीडियो है वो वीटा में इंपोर्ट हो गई है। अब हम इस वीडियो को सिलेक्ट करेंगे और साइड में वॉइस चेंजर में चले जाएंगे। तो यहाँ पर आपको बहुत से इको 1, इको 2, इको 3 दिख जाएंगे। तो आप अपने हिसाब से इको 1, इको 2, इको 3 को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने इको 1 को सिलेक्ट किया है और आप लोग रिजल्ट देख सकते हैं। आप लोग कैसे बात करते हैं? कैसे अपने वो लोग जो हम लोग के साथ खड़ा है वो अपने जो चला गया वो चला गया। अब हम इसको एक्सपोर्ट कर देंगे। तो दोस्तों, ऐसे ही और टिप्स एंड टेक्निक्स के लिए ऐसे भी पिक्चर्स पा सकते हैं वो सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें।